भाई ये देखो ये दोनों बच्चे कैसे मिट्टी में खेल रहे हैं। अरे ये क्या, इन्होंने तो गाड़ी गंदी कर दी। वो देखो वो फोन पे बिजी है। हाँ पिटाई लगाएंगे भाई, भाग जाओ। तो देखो उसको एक आइडिया आया है, अभी दोनों मिलकर गाड़ी साफ करेंगे। अरे गंदी क्यों करी जब साफ करनी पड़ी। हाँ बच गए, देखा नहीं। गुड।